हेलो दोस्तों, आज के हमारा वीडियो को आप देखिए। आज का वीडियो हम कार को आज रिपेयरिंग कर रहे हैं। तो अभी रिपेयरिंग में कितना पैसा आया है, अभी ज़्यादा तो नहीं आया। तो इस रिपेयरिंग में हम पैसा लगा रहे हैं। तो रिपेयरिंग होने के बाद हमारा कार बहुत हाई लेवल का बन जाएगा और बहुत मज़ा आएगा। तो उसका रनिंग वाला वीडियो हम अभी डालेंगे, अभी आ जाएगा कुछ देर बाद में। देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए।